वेलकम टू हेल्थ टिप्स। आज मैं आपको वेंटिलेटर के बारे में कुछ बताऊंगा। वेंटिलेटर में मेनली दो ऑप्शन होते हैं, इन्वेजिव वेंटिलेशन एंड नॉन इन्वेजिव। जैसे मैंने नॉन इन्वेजिव सेलेक्ट किया तो यहाँ पे जो है हमने इसकी सेटिंग करके नॉन इन्वेजिव पे वेंटिलेशन स्टार्ट करनी है। नॉन इन्वेजिव में हम विदाउट इंटूबेशन और विदाउट ट्रैकेस्टमी कर सकते हैं। नॉन इन्वेजिव इसमें जैसे बाईपैप सपोर्ट देनी हो पेशेंट को, तो उसके लिए हम नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन सेलेक्ट करते हैं। तो अब हम इसके बाद देखेंगे इन्वेजिव वेंटिलेशन। यहाँ से हमने पहले स्टैंड बाई किया। स्टैंड बाई के बाद हमने आएंगे यहाँ पे दो ऑप्शन, इन्वेजिव एंड नॉन इन्वेजिव। इन्वेजिव वेंटिलेशन के ऊपर सिलेक्ट करना है हमने। उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ से आपको इन्वेजिव में जो है मोड्स आएंगे। वेंटिलेटर के मेनली जो मोड्स होते हैं, वॉल्यूम कंट्रोल, प्रेशर कंट्रोल, PRVC, SIMV, ये जो है मोड्स है। तो इसमें से जो भी आपने सेलेक्ट करना है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन ऑफ द पेशेंट, तो यहाँ से आप कर सकते हैं। जैसे मैंने प्रेशर कंट्रोल मोड्स में सेलेक्ट किया, तो यहाँ पे आप उसकी सेटिंग्स वगैरह चेंज कर सकते हो, जैसे O2, FiO2, पीप रेट, ये यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसके बाद हमने सेलेक्ट करना है स्टार्ट वेंटिलेशन। इस पर क्लिक किया तो वेंटिलेशन स्टार्ट होना जाएगी। ये वेंटिलेशन स्टार्ट हो गई है। तो अभी मैंने इसके साथ पेशेंट तो कनेक्ट किया नहीं है, तो इसलिए ये जो ऊपर ट्यूब या मिनट वाली लो बता रहा है इसलिए। तो इसके बाद हमने जैसे सिलेक्ट किया CPAP, तो CPAP में भी आप देख सकते हो यहाँ पे ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ से नीचे से हम इसकी सेटिंग वगैरह चेंज कर सकते हैं जैसे आपने सेलेक्ट करनी है। बहुत ही ईजिली है। तो यहाँ से हमने इसको स्टैंड बाई किया। स्टैंड बाई करना बहुत ही ज़रूरी है सबको सीखना कि वेंटिलेटर को स्टैंड बाई कैसे किया जाता है। जब नया नया कोई भी